हेलो गाइस, यू आर वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम एनसीईआरटी सॉल्यूशंस के तहत कक्षा 9th की बुक बिहाइव के लेसन 1 द फन दे हैड के क्वेश्चन आंसर्स को डिस्कस करेंगे। तो इस चैप्टर से जितने भी संभावित क्वेश्चन बन सकते हैं, हम उन सभी क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो द फर्स्ट क्वेश्चन इज, when did Tommy find a real book according to मार्गी? मार्गी के अनुसार टॉमी ने वास्तविक किताब कब प्राप्त की, या टॉमी को अपनी जो वास्तविक किताब थी, रियल बुक थी, वो कब मिली थी? तो टॉमी फाउंड अ रियल बुक ऑन 17 मई 2157 अकॉर्डिंग टू मार्गीज डायरी। मार्गी के अनुसार टॉमी ने वास्तविक किताब 17 मई 2157 को प्राप्त की थी। टॉमी को जो किताब मिली थी वो 17 मई 2157 को मिली थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डिड मार्गीज ग्रैंडफादर से? मार्गी के दादाजी ने क्या कहा था? तो जब मार्गी छोटी थी तो मार्गी के दादाजी ने उससे कहा था, तो वो पूछा गया है कि मार्गी के दादाजी ने उससे क्या कहा था। तो मार्गी ग्रैंडफादर सेड, मार्गी के दादाजी ने कहा था दैट कि व्हेन ही वाज अ लिटिल बॉय, कि जब वह छोटे लड़के थे, यानी कि दादाजी एक छोटे बच्चे थे, तो हिज ग्रैंडफादर टोल्ड हिम, कि उनके दादाजी ने उन्हें बताया था दैट कि देयर वाज अ टाइम, एक ऐसा समय था, व्हेन जब ऑल स्टोरीज वर प्रिंटेड ऑन द पेपर, यानी कि सभी जो कहानियां थी वो पेपर पे प्रिंट की जाती थी। जब मार्गी छोटी थी तो उसके दादाजी ने उसे बताया कि मेरे दादाजी ने मुझे बताया था कि सभी कहानियां पेपर पे प्रिंट की जाती थी, एक ऐसा समय भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Why did मार्गी हेट स्कूल? मार्गी विद्यालयों से घृणा क्यों करती थी? क्योंकि मार्गी को विद्यालय पसंद नहीं थे। क्यों नहीं थे, उसका रीजन था। आंसर है, मार्गी हेटेड स्कूल बिकॉज हर मैकेनिकल टीचर हैड रिपीटेडली गिवन हर टेस्ट इन ज्योग्राफी एंड शी हैड फेयर्ड वर्स ईच टाइम। मार्गी हेटेड स्कूल, मार्गी विद्यालयों को घृणा करती थी, बिकॉज क्योंकि हर मैकेनिकल टीचर हैड रिपीटेडली गिवन हर टेस्ट इन ज्योग्राफी, क्योंकि उसका जो यांत्रिकी अध्यापक था वो उसको बार बार ज्योग्राफी विषय में परीक्षण दिए जा रहा था, बार बार परीक्षण करवाता था, एग्जाम करवाता था। एंड और शी हैड फेयर वॉर्स, और जब वह उसको फेयर करती थी तो वह गलतियां करती थी, बहुत सारी गलतियां कर रही थी ईच टाइम, प्रत्येक बार। इसीलिए मार्गी जो थी वो जो स्कूल थे उनसे घृणा करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट वाज देयर इन द काउंटी इंस्पेक्टर्स बॉक्स? जो काउंटी इंस्पेक्टर आया था, जब मार्गी गलत कर रही थी तो उसकी माँ ने काउंटी इंस्पेक्टर को बुलाया था ताकि वो उसके मैकेनिकल टीचर को ठीक कर सके। तो जब काउंटी इंस्पेक्टर आया था तो उसने मार्गी जो उसके बॉक्स में क्या क्या था? तो आंसर है, द काउंटी इंस्पेक्टर्स बॉक्स कंटेन्ड मैनी टूल्स, डायल्स एंड वायर्स। जो काउंटी इंस्पेक्टर था उसके बॉक्स में बहुत सारे टूल्स थे, औजार थे, डायल्स थी और वायर्स थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विच पार्ट ऑफ द मैकेनिकल टीचर मार्गी हेटेड स्कूल? विद्यालय के कौन से भाग को, यानी कि जो उसका मैकेनिकल विद्यालय था, यानी कि जो तो मैकेनिकल टीचर का जो कंपार्टमेंट था उसमें किस भाग को वो सबसे ज्यादा नापसंद करती थी? तो मार्गी हेटेड द स्लॉट, मार्गी उस स्थान को नापसंद करती थी वेयर, जहां शी हैड टू पुट हर होमवर्क एंड टेस्ट पेपर, जहां पर उसे अपना गृह कार्य और टेस्ट पेपर को रखना पड़ता था। उस स्लॉट को मार्गी बहुत ज्यादा नापसंद करती थी, क्योंकि वह बिना टाइम लगाए ही उत्तर को जांच देता था, जिससे वो बार बार गलत किए जा रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है,
व्हेन डिड मार्गी लर्नड द पंच कोड? मार्गी ने जो पंच कोड था वो कब सीखा था? तो आंसर है मार्गी हैड लर्नड द पंच कोड व्हेन शी वाज जस्ट 6 years ओल्ड। मार्गी जब 6 वर्ष की थी, जब मार्गी 6 वर्ष की थी तब उसने वो जो पंच कोड करना था वो सीखा था। जब स्लॉट में रखते थे वो पंच कोड में ही बना करके रखना पड़ता था, तो उसको 6 वर्ष की उम्र में उसने सीख लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्हाई वाज मार्गी डिसअपॉइंटेड? मार्गी निराश क्यों थी? तो आंसर है मार्गी वाज डिसअपॉइंटेड बिकॉज, मार्गी निराश थी क्योंकि शी थॉट द इंस्पेक्टर वुड टेक अवे द टीचर ऑल टुगेदर। उसका विचार ये था कि जो मार्गी का जो काउंटी इंस्पेक्टर आया है वो मार्गी के टीचर को अपने साथ लेकर के चला जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट काइंड स्कूल्स डिड दे हैव सेंचुरीज एगो? शताब्दियों पहले किस तरह के विद्यालय हुआ करते थे? आंसर है दे हैड द ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल सेंचुरीज एगो। यानी कि वे जो दादाजी वगैरह थे वो लोग पुराने तरह के विद्यालय शताब्दियों पहले रखते थे, जिसमें टीचर आता था और विद्यालय एक जगह स्थित होते थे, सभी बच्चे वहां आते थे और वो लोग वहां पे अपने अध्यापन का कार्य करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाउ ओल्ड आर मार्गी एंड टॉमी? अब ये क्वेश्चन बुक से स्टार्ट हो गए हैं। हाउ ओल्ड आर मार्गी एंड टॉमी? टॉमी और मार्गी की उम्र कितनी थी? तो आंसर है मार्गी इज 11 years ओल्ड। मार्गी 11 वर्ष की थी, वाइल जबकि टॉमी इज 13। टॉमी 13 वर्ष का था, यानी कि टॉमी मार्गी से 2 साल बड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डिड मार्गी राइट इन हर डायरी? मार्गी ने अपनी डायरी में क्या लिखा था? तो आंसर है मार्गी रोट, मार्गी ने लिखा था टुडे टॉमी फाउंड अ रियल बुक, कि टॉमी ने आज एक वास्तविक किताब प्राप्त की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हैड मार्गी एवर सीन अ बुक बिफोर? क्या मार्गी ने पहले कभी किताब देखी थी? नो, नहीं। मार्गी हैड नेवर सीन अ बुक बिफोर। मार्गी ने पहले कभी भी किताब नहीं देखी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट थिंग्स अबाउट द बुक डिड शी फाइंड स्ट्रेंज? किताब के बारे में उसे क्या क्या बातें अजीब लगी? यानी कि जो मार्गी थी उसको किताब के बारे में क्या क्या अच्छा नहीं लग रहा था? तो आंसर है शी फाउंड इट स्ट्रेंज, उसे थोड़ा अजीब लगा दैट की द वर्ड्स एंड लेटर्स इन द बुक स्टूड स्टिल। यानी कि जो किताब में छपे हुए शब्द और अक्षर हैं वो एक ही स्थान पर रहते हैं। दे वर नॉट मूविंग, दे नहीं आगे पीछे यानी कि चलते नहीं हैं, एज इन अ कंप्यूटर स्क्रीन, जैसे कि कंप्यूटर स्क्रीन पर हम ऊपर नीचे आगे पीछे करते हैं, ऐसे उस बुक में शब्द और अक्षर जो हैं वो एक ही स्थान पर रहते हैं, चलते नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट डू यू थिंक अ टेलीबुक इज? एक टेलीबुक क्या है? आपके विचार से एक टेलीबुक क्या थी या क्या है? वी थिंक अ टेलीबुक इज बुक रिलेटेड टू अ कंप्यूटर स्क्रीन। हमारे विचार से जो टेलीबुक है वो एक कंप्यूटर स्क्रीन है जो कि एक किताब की तरह है, ऑन विच वर्ड्स आर रिटन एज वेल एज रीड, जिस पर जो शब्द हैं वो लिखे होते हैं और उनको पढ़ा जा सकता है। यानी कि जो टेलीबुक है उस पे क्या होता है कि किताब की तरह ही होती है, उस पे वर्ड्स लिखे हुए होते हैं और उनको पढ़ते हैं, रीड करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वेयर वाज मार्गीज स्कूल? मार्गी का विद्यालय कहाँ था? डिड शी हैव एनी क्लासमेट्स? क्या उसका कोई साथी था? मार्गीज स्कूल वाज नेक्स्ट टू हर बेडरूम। मार्गी का जो विद्यालय था उसके बेडरूम के सामने था या बेडरूम में ही था। शी हैड नो क्लासमेट्स, उसका कोई भी साथी नहीं था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्हाट सब्जेक्ट्स डिड मार्गी एंड टॉमी लर्न? मार्गी और टॉमी क्या क्या विषय पढ़ते थे?
तो आंसर होगा मार्गी एंड टॉमी लर्नड यूजुअल स्कूल सब्जेक्ट्स। मार्गी और टॉमी प्राय विद्यालय के जो विषय होते थे उनको पढ़ते थे, लाइक जैसे कि मैथ्स, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, एक्सेट्रा, यानी कि ये इत्यादि शब्द जो थे वो विषय जो थे वो उनको पढ़ा करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट काइंड ऑफ टीचर्स डिड मार्गी एंड टॉमी हैव। मार्गी और टॉमी किस तरह के अध्यापक रखते थे, मार्गी और टॉमी के अध्यापक किस तरह के होते थे, कैसे होते थे। मार्गी एंड टॉमी हैड मैकेनिकल टीचर। मार्गी और टॉमी के जो अध्यापक थे वो मैकेनिकल टीचर थे, यांत्रिक के अध्यापक थे। देयर टीचर वर नॉट अ ह्यूमन बीइंग। उनके अध्यापक कोई मानव नहीं थे। दे वर ऑपरेटेड बाय द ह्यूमन एट होम। और वे एक मानव के ही द्वारा घर पर ऑपरेट किए जाते थे, यानी कि चलाए जाते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट डिड मार्गीज मदर सेंड फॉर द काउंटी इंस्पेक्टर। मार्गी की माँ ने काउंटी इंस्पेक्टर को क्यों बुलाया। तो आंसर होगा मार्गी वाज नॉट डूइंग वेल इन हर स्टडीज, प्रोबेबली समथिंग वाज रॉन्ग विद हर मैकेनिकल टीचर। मार्गी की जो माँ थी वो ये सोच रही थी कि मार्गी अपने अध्ययन में कुछ अच्छा नहीं कर पा रही है। वाज रॉन्ग विद हर मैकेनिकल टीचर, हो सकता है उसके मैकेनिकल टीचर में कुछ कमी हो। सो मार्गीज मदर, इसीलिए मार्गी की माँ ने सेंट फॉर द काउंटी इंस्पेक्टर, इसीलिए काउंटी इंस्पेक्टर को बुला भेजा टू इंस्पेक्ट द मैकेनिकल टीचर, कि वह मैकेनिकल टीचर को परीक्षण करे, उसको देखे कि उसमें क्या कमी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट डिड ही डू, यानी ही का मतलब है काउंटी इंस्पेक्टर ने क्या किया। तो द काउंटी इंस्पेक्टर टुक द टीचर अपार्ट। काउंटी इंस्पेक्टर उस मैकेनिकल टीचर को अलग ले गया। He then slowed the geography sector to an average 10 years level। और तब उसने ज्योग्राफी का जो भाग था, सेक्टर था, उसको उसने 10 वर्ष की उम्र के हिसाब से धीमा कर दिया, क्योंकि वो थोड़ा सा गियर्ड हो चुका था, थोड़ा तेज हो चुका था, जिसकी वजह से मार्गी गलत कर रही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन व्हाई वाज मार्गी डूइंग बैडली एट ज्योग्राफी। मार्गी जो थी वो ज्योग्राफी में बुरा क्यों कर रही थी, गलत क्यों कर पा रही थी। व्हाट डिड द काउंटी इंस्पेक्टर टू डू टू हेल्प हर। और काउंटी इंस्पेक्टर ने उसकी किस प्रकार से सहायता की। आंसर है मार्गी वाज डूइंग बैडली एट ज्योग्राफी। मार्गी ज्योग्राफी विषय में बहुत गलत कर रही थी, बिकॉज क्योंकि द ज्योग्राफी सेक्टर वाज एडजस्टेड टू अ पार्टिकुलर स्टैंडर्ड ऑन लेवल आर लेवल। यानी कि जो ज्योग्राफी का सेक्टर था वो थोड़ा सा एक विशेष परिस्थिति या विशेष लेवल के तहत तैयार किया हुआ था, यानी कि उसकी उम्र से अधिक के बच्चों के लिए तैयार किया हुआ था। इट वाज नॉट हर फॉल्ट, ये उसकी गलती नहीं थी। द काउंटी इंस्पेक्टर स्लोड द ज्योग्राफी सेक्टर, इसीलिए काउंटी इंस्पेक्टर ने उस ज्योग्राफी सेक्टर को थोड़ा सा धीमा कर दिया अप टू एन एवरेज 10 ईयर्स लेवल, जैसे कि 10 वर्ष की उम्र तक के बच्चे के लिए होना चाहिए। क्योंकि जो मैकेनिकल टीचर का ज्योग्राफी सेक्टर था वो थोड़ा सा तेज हो चुका था, जो कि एक अप लेवल के बच्चों के लिए था, इसीलिए उसने ज्योग्राफी सेक्टर को 10 ईयर के लेवल के हिसाब से धीमा कर दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है व्हाट हैड वंस हैपेंड टू टॉमीज टीचर। टॉमी के अध्यापक के साथ एक बार क्या हुआ था। टॉमीज टीचर हैड वंस बीन टेकन अवे फॉर नियरली अ मंथ। टॉमी के जो अध्यापक था, यानी कि जो मैकेनिकल टीचर था, उसको एक बार लगभग 1 महीने तक साथ ले गए थे। कौन, काउंटी इंस्पेक्टर। बिकॉज क्योंकि द हिस्ट्री सेक्टर वाज ब्लैंक्ड आउट कंप्लीटली, क्योंकि हिस्ट्री का जो सेक्टर था वो पूरी तरह से ब्लैंक हो चुका था, खाली हो चुका था। नेक्स्ट क्वेश्चन है डिड मार्गी हैव रेगुलर डेज एंड आवर्स फॉर स्कूल। क्या मार्गी के लिए प्रत्येक दिन और घंटे मिले हुए थे। इफ सो वाई, यदि ऐसा था तो क्यों। यस, हाँ, मार्गी हैड रेगुलर डेज एंड आवर्स
एक्सेप्ट सैटरडे एंड संडे। संडे और सैटरडे के सिवाय उसे प्रत्येक दिन अपने कक्षा घंटे और दिनों के हिसाब से लेनी पड़ती थी। इट वॉज बिकॉज हर मदर बिलीव्ड, ये इसलिए था क्योंकि उसकी माँ मानती थी दैट कि लिटिल किड्स लर्नड बेटर इफ दे लर्नड एट रेगुलर आवर्स। यदि उसकी माँ ये मानती थी कि यदि छोटे बच्चे प्रत्येक दिन नियमित रूप से नियमित घंटे और नियमित समय से पढ़ाई करेंगे तो वो ज्यादा सीखते हैं। ये उनकी माँ का मानना था, इसीलिए उसको नियमित दिन और घंटे दिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ डज टॉमी डिस्क्राइब द ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल। टॉमी ने पुराने तरह के विद्यालयों को किस प्रकार से वर्णित किया। टॉमी डिस्क्राइब्स द ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल। टॉमी ने पुराने तरह के विद्यालयों को वर्णित किया दैट की आर द वेस्ट प्लेसेस फॉर स्टडी। वे अध्ययन करने के लिए बहुत ही उचित स्थान होते थे। देयर हैड बीन स्पेशल बिल्डिंग, वहां पर एक विशेष तरह की बिल्डिंग होती थी, इमारतें होती थी। एंड ऑल चिल्ड्रन वेंट देयर टू लर्न, और सभी छात्र वहां पढ़ने जाया करते थे, यानी कि सभी बच्चे वहां पढ़ने के लिए जाया करते थे। घर पे नहीं पढ़ते थे बल्कि वहां जाकर के पढ़ाई किया करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाउ डज ही डिस्क्राइब द ओल्ड काइंड ऑफ टीचर। उसने पुराने तरह के अध्यापकों का वर्णन किस तरह से किया। तो आंसर है, ही डिस्क्राइब्स दोज ओल्ड काइंड ऑफ टीचर्स। उसने उन पुराने तरह के अध्यापकों का वर्णन इस प्रकार से किया कि दैट की दे वर ह्यूमन बीइंग, वे मानव होते थे। एंड दे कम टू स्कूल इन अ स्पेशल बिल्डिंग, और वे विद्यालय एक विशेष इमारत में आया करते थे। दे आस्क्ड द स्टूडेंट क्वेश्चंस, वे विद्यार्थियों से प्रश्न पूछते थे। एंड गेव देम होमवर्क, और उन्हें गृह कार्य दिया करते थे। एंड टीच अदर थिंग्स, और उन्हें अन्य सारी चीजों का भी व्याख्यान दिया करते थे, यानी उन सारी चीजों का ज्ञान भी देते थे। इस तरह के हमारे पुराने तरह के विद्यालय हुआ करते थे। नेक्स्ट लॉन्ग क्वेश्चन है, ये इंपॉर्टेंट भी रहता है। क्वेश्चन है, व्हाई डिड मार्गी हेट स्कूल। मार्गी विद्यालयों से घृणा क्यों करती थी। व्हाई डिड शी थिंक ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल मस्ट हैव बीन फन। और वह ये क्यों सोचती थी कि जो पुराने तरह के विद्यालय हैं उनमें छात्र जो हैं वो आनंद करते थे। आंसर होगा, मार्गी हेटेड स्कूल बिकॉज शी कंसिडर्ड इट समथिंग वर्थलेस। मार्गी अपने जो नए तरह के विद्यालय थे उनसे घृणा इसलिए करती थी कि कोई भी उनको वर्थलेस समझती थी, यानी कि बेकार के काम के लिए समझती थी। द स्कूल वाज वेरी बोरिंग, क्योंकि वो स्कूल जो थे बहुत उबाऊ थे। एज शी वाज ऑल अलोन देयर, क्योंकि वह हमेशा वहां अकेली रहती थी। द कंप्यूटर हैड बीन गिविंग हर टेस्ट आफ्टर टेस्ट इन ज्योग्राफी, और जो कंप्यूटर स्क्रीन थी उसको बार बार ज्योग्राफी विषय में टेस्ट पे टेस्ट दिए जा रही थी, यानी परीक्षण पे परीक्षण दिए जा रही थी। She had been doing worse and worse on this subject, और इसी कारण से जो मार्गी थी वो अपने विषय में लगातार खराब से खराब प्रदर्शन किए जाती थी। मार्गी हैड रेगुलर आवर्स एंड डेज, और मार्गी को नियमित रूप से घंटे और नियमित दिनों में नियमित घंटों के हिसाब से वहां पढ़ना पड़ता था। द मैकेनिकल टीचर वाज जस्ट अ मशीन विद अ कीबोर्ड, अ लार्ज अगली स्क्रीन, बट नो इमोशंस। और जो मैकेनिकल टीचर था वो केवल एक बड़ी स्क्रीन थी, मशीन थी एक प्रकार की, जिस पर कीबोर्ड था, लार्ज अगली स्क्रीन थी, और उसमें कोई भी इमोशंस नहीं थे। सो मार्गी हेटेड इट ऑल, इसीलिए मार्गी उसको नापसंद करती थी। शी लाइक द ओल्ड काइंड ऑफ स्कूल, वह पुराने तरह के विद्यालयों को पसंद भी करती थी। हियर चिल्ड्रन फ्रॉम नेबरहुड केम लाफिंग एंड शॉटिंग इन द स्कूल यार्ड, क्योंकि वहां विद्यालयों में आस पड़ोस के सभी बच्चे हंसते हुए चिल्लाते हुए विद्यालय के आंगन में आते थे। ऑल द किड्स सेट टुगेदर इन द क्लासरूम, और सभी जो छात्र थे या सभी जो बच्चे थे वो एक साथ उस क्लासरूम में बैठते थे। दे ऑल लर्न द सेम थिंग एंड कुड हेल्प ईच अदर, और वे सभी एक समान वस्तुओं को सीखते थे और एक दूसरे की सहायता करते थे। द टीचर्स वर रियल पीपल, और जो अध्यापक थे वो वास्तविक व्यक्ति थे। एंड दिस मस्ट हैव बीन फन,
इसीलिए वो आनंद रखते थे और सो सी थॉट, और ऐसा ही वह विचार करती थी। यानी कि उससे ये अनुमान था कि जो पुराने तरह के विद्यालय हैं वहाँ सभी तरह के छात्र, उसके आस पड़ोस के सब लोग मिल करके वहाँ जाते थे। मानव टीचर हुआ करते थे जो उन्हें पढ़ाते थे, जिससे कि उन्हें एक तो एजुकेशन भी मिलती थी, विषय जो विषय से संबंधित जानकारी वो भी मिलती थी, और अन्य चीजों को भी वहाँ सिखाया जाता था। और एक समान गृह कार्य होता था जिससे कि बच्चे एक दूसरे की सहायता करते थे और बहुत सारी अन्य चीजों को भी सीखते थे। इस वजह से वो सोचती थी कि पुराने तरह के जो विद्यालय थे उनमें जो लोग थे या बच्चे पढ़ते थे वो आनंद करते होंगे, और जो अभी के जो विद्यालय हैं वो बहुत ही बोरिंग हैं। इसीलिए वह अभी के विद्यालयों को घृणा करती थी और पुराने तरह के विद्यालयों को प्यार करती थी, समझती थी। ठीक है, दैट्स ऑल। ये एक इजाक असीमोव के द्वारा लिखा हुआ चैप्टर है द फन दे हैड। थैंक यू।